एसएससी, जी हाँ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जिसके द्वारा कई सालों से सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए विभिन्न पदों पर भर्तियां की जाती हैं। पिछले सालों में जैसे 2012, 2014, इस पीरियड में जब तक एसएससी सीजीएल ऑफलाइन होता था, बच्चे 1 से 1.5 साल में ज्वाइन कर लेते थे। पर 2018 से ऑनलाइन एग्ज़ाम शुरू हुआ और जब से ऑनलाइन एग्ज़ाम शुरू हुआ, ज्वाइनिंग की डेट 4 से 5 साल दूर होती चली गई। अर्थात इनडेफिनेट पीरियड के लिए ज्वाइनिंग की डेट आंखों के सामने से ओझल हो गई। साथ ही साथ वैकेंसियों की संख्या भी जो पहले टाइम पर 15,000 से 16,000 तक होती थी, वह अब 7,000 तक आ गई हैं। अब बात करते हैं एसएससी सीजीएल 2019 टीयर 2 के रिज़ल्ट की। यह एग्ज़ाम कई शिफ्टों में और कई दिनों तक लिया गया। साथ ही साथ एग्ज़ाम का लेवल भी मेंटेन नहीं रखा गया। बाद में नॉर्मलाइजेशन के नाम पर जो फार्मूला अप्लाई किया गया, उससे सब कुछ उलट पुलट हो गया। अर्थात जो कट ऑफ पार करने की स्थिति में थे, वे उसे पार नहीं कर पाए, और जो कट ऑफ पार करने की हालत में नहीं थे, वे पार हो गए। रिज़ल्ट तो डिक्लेयर हो गया, पर अपने मार्क्स देखने के लिए अब भी आपको 3 से 4 महीने का लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है। एसएससी जैसे बड़े संस्थान से हर एक यही आशा करता है कि सब कुछ सुनियोजित व साफ सुथरे तरीके से चरणबद्ध समय के अनुसार पूरा हो जाए, जिससे कि कैंडिडेट को भी पता हो कि उसे ज्वाइनिंग कब तक मिल पाएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट्स ज़रूर करें। धन्यवाद।